सभी भाइयों को नमस्कार। आज अपने सभी भाइयों के लिए मैं लेके आया हूँ स्कॉर्पियो ओल्ड मॉडल कार है। उसका टायर जो कि साइज़ है 235/70/16 जो कि ब्रिजस्टोन कंपनी का टायर है। जो कि इस टायर में ट्यूबलेस पंचर निकाली हुई है, जो कि कस्टमर कहीं पर गया हुआ था और उसको इमरजेंसी में कहीं बाहर से पंचर लगवानी पड़ी, जिससे वो पंचर सक्सेस नहीं हुई। वो कैसे भी करके हमारी शॉप पर पहुँचे हैं। अब हम इस टायर का 100% वर्क करेंगे, जो कि हम इसमें मशीन के द्वारा गरम पंचर जो कि अपन सिकाई बोलते हैं वो करेंगे। सभी भाई देख सकते हैं कि टायर में कितना बड़ा कट लगा हुआ है। बहुत बड़ा होल है जिसमें कोई पत्थर लग गया था। तो हम अब इस टायर की पहले बफिंग करेंगे बफिंग मशीन से, और उसके बाद हम इसके ऊपर कच्चा रबड़ लगाएंगे, जिसको हम कंपाउंड भी बोलते हैं। कंपाउंड हमेशा ओरिजिनल लगाए ओमनी कंपनी का, जो कि सबसे बेस्ट रहता है। हमारे पास बफिंग मशीन है, आप देख सकते हैं। इससे हम टायर को घिसने वाले हैं। टायर घिसकर और कंपाउंड मसाला लगाकर हम आपको दिखाते हैं कि टायर में मसाला कैसे भरा जाता है। और शिकंजे से हमने टायर के अंदर गैप कर लिया है, जिससे काम करने में आसानी होगी। सभी भाई देख सकते हैं कि टायर के ऊपर हमने कंपाउंड लगा दिया है, जो कि अपन मसाला बोलते हैं टायर पकाने का, बाहर की तरफ। और अंदर से आपको अगर दिखाऊं तो आप देख सकते हैं अंदर भी अच्छी तरीके से मसाले को भर दिया है और ऊपर टेपिंग कर दी है। अब टायर को हम मशीन पर लगाएंगे, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ मशीन कौन सी है अपने पास और किस पर अपन टायर को फिट करने वाले हैं। सभी भाई देख सकते हैं कि टायर पर मशीन को मैंने फिट कर दिया है और मशीन को चालू कर दिया है। इसमें आप जिस प्रकार से मसाला लगाते हैं कंपाउंड का, उस हिसाब से टाइम सेट कर सकते हो मशीन का। इस पर मैंने 20 मिनट का टाइम सेट किया है। अगर मुझे कम लगेगा तो मैं और इसको चला दूँगा। बाकी आप देख सकते हो अंदर और बाहर दोनों तरफ से
मशीन को अच्छे से लगा दिया है। और मशीन ने अपना काम करना चालू कर दिया है। कंपनी आप देख सकते हो मशीन की ओमनी कंपनी है, जो कि बहुत ही बढ़िया सर्टिफाइड कंपनी है, जिसकी मशीनें बहुत अच्छे से वर्क करती है और कभी भी कोई दिक्कत नहीं होती। सभी भाई देख सकते हैं हमने जिस टायर को पकाया था मशीन पर, उसका फाइनल रिजल्ट। मशीन पर पकने के बाद टायर आप देख सकते हो कितना अच्छा पका है। और अंदर से भी आपको दिखाना चाहूँ तो आप देख सकते हो अंदर से भी बहुत अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब यहाँ से ये कभी भी लीकेज नहीं होगा।